चलिए सर, आज हम इस वीडियो में कॉल रिकॉर्डिंग का जो प्रॉब्लम होता है वीवो मोबाइल में, तो आपको ये बताने वाले हैं। जैसे अभी लेटेस्ट जो भी मोबाइल आ रहा है उसमें आपका रिकॉर्ड करते हैं तो उसमें अगले वाले को सुनाई देता है ये कॉल रिकॉर्ड कर रहे हैं बोल के। तो इसका जो है इसको हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे और कोई आवाज़ भी नहीं आएगा वहाँ पर। तो आपको क्या करना है, सेटिंग्स पे जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपका, पहले से दिखा रहा हूँ, सेटिंग में जाने के बाद आपका ऐप्स है, ऐप्स में क्लिक करना है। ऐप्स में क्लिक करने के बाद सबसे नीचे एनेबल अल्टरनेट फ़ोन एंड कॉन्टैक्ट्स, इसमें क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद एनेबल अल्टरनेट फ़ोन एंड कॉन्टैक्ट्स में उसको ओके करना है। इसके बाद ओके ऑप्शन आएगा, ओके करना है। फिर इसको सेट नाउ, सेट नाउ पर देखिएगा ऊपर में फ़ोन सिस्टम डिफ़ॉल्ट में एक है, अलग से है। फिर नीचे और एक है फ़ोन, इसमें आपको क्लिक करना है। इसमें जैसे क्लिक करोगे ये आपका सर्विस एनेबल हो गया है इसमें, इस फ़ोन पे। अभी आपको क्या करना है, मिनिमाइज कर देना है। फिर आपको क्या करना है, इसके बाद जैसे आपको कॉलिंग ऑप्शन रहता है यहाँ पर क्लिक करके ऊपर में देखिएगा सबसे राइट साइड में 3 डॉट है, यहाँ क्लिक करके कॉल सेटिंग में जाना है। कॉल सेटिंग में जाने के बाद आपका कॉल रिकॉर्डिंग में ओके करके आपका इसमें जो है ना रिकॉर्ड ऑल कॉल्स ऑटोमेटिकली, इसमें क्लिक कर देना है। अब ये मैं आपको कॉल करके भी दिखाता हूँ। देखिए मैंने एक में कॉल करता हूँ। अपना कॉल ऑप्शन में जाता हूँ। अभी देखिए इसमें क्लिक करके ये देखिएगा मैंने अभी जो कॉल किया था, इसमें क्लिक करने के बाद हेलो हेलो ठीक है, हेलो। कोई आवाज़ नहीं, कोई कुछ देखिए नहीं। मैंने इसको अभी काट देता हूँ। ठीक है, अगर वीडियो का अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, ओके सर, जय हिंद सर।